अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आप देख रहे हैं खान इलेक्ट्रिक चैनल और मेरा नाम है लियाकत अमीन। व्यूअर्स, जैसा कि सर्दी का मौसम और गीजर में आए दिन फॉल्ट आते रहते हैं, जैसा कि इसके अंदर एक फॉल्ट आया है। आप देख लें, इसमें से टिक टिक की आवाज आती है, लेकिन इसका बर्नर नहीं खुल रहा, सिर्फ टिक टिक कर रहा है। तो इसका रीजन तो कई रीजन हो सकते हैं, लेकिन जो सबसे पहला रीजन है, आप इसके सेल को चेक करें। अगर सेल इसके कमजोर है तो ये टिक टिक करेगा। तो इसके सेल को हम निकाल लेते हैं। यहाँ से इसको, ये वाल है इसका, ये खोल ले और इसके अंदर से ये सेल निकाल ले। इस तरह सेल निकाल दिए पुराने, और इसकी जगह अभी हम दूसरे नए डाल लेते हैं। तो व्यूअर्स, अब इसमें आप नए सेल डाल दे तो आपका ये मसला हल हो जाएगा। तो हम इसको चेक करेंगे। ये वाल खोल दिया, अब आप देखिए टक की आवाज आ गई और ये आपका बर्नर ये खुल गया। तो व्यूअर्स, यही छोटी सी एक बात होती है जो हम लोगों को पता नहीं होती, और कारीगर हमसे बहुत ज्यादा पैसे ले लेते हैं। तो जब भी कभी टिक टिक की आवाज आए तो सबसे पहले उसके सेल को चेक करें। सेल कमजोर हो चुके होते हैं, जिसकी वजह से ये टिक टिक करता है और इसका मैग्नेटिक वाल नहीं खुलता। तो आप इसके सेल को चेंज करें तो ये मसला आपका हल हो जाएगा। अब दोबारा इसको चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि ये हमारा दोबारा ऑन हो गया है। तो ये हमारा गीजर बिल्कुल ठीक ठाक है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, और मेरे इस चैनल खान इलेक्ट्रिक चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।